Yo, what is up, geeks? My name's Abdurrahman and you guys are watching Oye Geek Show. So, Geek Lords, I just wanted to make another short video. Like always, I have ordered another manga, and this time it's issue 3 of Chainsaw Man. By the way, this is issue 1. Issue 2 मैंने order किया था, but due to some unforeseen circumstances वो आ नहीं सका. So अभी ये आया है. By the way, I got this manga from this page on Instagram. Check it out. Good products, good quality, good service. तो जाएं और अपनी मांगा बाय करें. अगेन यू गाइज नो कि मैं किस अनबॉक्सिंग करता हूँ. सो इट्स लाइक ठीक है ना, मैं वो अब नाइफ ला के छोटा सा इधर इंसर्जन लगा के अंदर में, ठीक है ना. दिस इज़ हाउ वी डू इट मैन, दिस इज़ हाउ वी डू इट. इस चैनल पे ऐसा ही होता है. ओके और मुझे तकलीफ़ दे दी है इन्होंने. तकलीफ यार, भाईजान मांगा ना ख़राब हो जाए तो आई जस्ट बिहेव. सो गीक लॉर्ड्स, issue 3 of Chainsaw Man. God, I love him, यार. Honestly, I was in love with Power. वो पड़ी हुई है नीचे, उसका स्टैचू मैंने लिया था because I was in love with the character. But then जैसे मैंने एनिमे देखे and जब इस करेक्टर की इंट्रोडक्शन हुई और इसके साथ डेंजी ने कुछ टाइम स्पेंड किया था, I was like यार, she's it man, she's it for you geek. Although तुम्हें ऐसी लड़की मिलनी नहीं है, but still, wishful thinking, right? Let me show you the manga. Issue 3. ओके लेट्स सी पीछे क्या लिखा हुआ है. जूम हो जा भाई. यार एक तो यार ड्यूरिंग द वीडियो इस किस्म के जो ब्लंडर्स होते हैं ना, बड़ी बिस्ती होती है यार. ओके पॉज करके पढ़ लें यार, अल्लाह के बंदो. ठीक है, हम इसको दोबारा जूम इन करते हैं. ठीक है. आई गॉट दिस फॉर अराउंड 1750 फेयर प्राइस. आजकल मांगा का यही सीन है यार. आप ये सारी चीज़ें देख रहे हैं, सम आर एक्सपेंसिव, सम आर चीप, सम आर यूज्ड, सम आर स्टोलन. ओके, द लास्ट पार्ट आई जस्ट मेड दैट अप. तो अंदर भी थोड़ा सा मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ. थोड़े से स्नीक पीक मैं आपको दे देता हूँ. ओके ब्रो, दिस वाज अ वियर्ड सीन मैन. दिस वाज अ लिजिट फनी सीन, और वियर्ड भी था फॉर पीपल हु आर ओके विद weird scenes like me, because मैंने जोजो's Bizarre Adventures बहुत ज़्यादा पढ़ लिया. So कंपैरिजन कर लेते हैं मांगा 1 का और मांगा 2 का. ठीक है, कूल यार. अब I'll make sure कि मैं इशू 2 भी ले लूँ जिस पे पावर बनी हुई है, ताकि मेरे ना यार ये 3 एक हो जाए. लाइक अ थ्रीसम, सॉरी लाइक अ ट्राइड समथिंग है ना. ट्राइड बोलना था यार, थ्रीसम निकल गया. वैसे ट्रिपल थ्रेट भी होता है वो, ट्रिपल एज वर्सेज अंडरटेकर वर्सेज स्टोन कोल्ड, राइट. तो ये सीन है. वीडियोस मेरी कोशिश होती है यार 3 मिनट की रहें, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो बना के कोई इतना को फ़ायदा नहीं आता. तो गीक कोशिश करता है कि वीडियो छोटी रखे. आई होप आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई हो. एंड इफ यू डिड, प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन. एंड आई विल सी यू geeks in the next video with more manga. Stay tuned. Bye bye.